हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं बनाने जा रही थी बर्गर। बन रखे हुए थे मेरे यहाँ। ये मैंने कोई स्पेशली बर्गर के लिए बन नहीं मंगवाए हैं, ये पहले से ही रखे हुए थे। तो मैंने सोचा चलो बर्गर बना लेते हैं, और मैंने इसे अच्छे से देसी घी में सेक लिया है बहुत बढ़िया से, और मैंने इस पर मायो लगा दी है और केचप लगा देंगे। और मेरे क्या बना हुआ था रात में आलू का भुर्ता। तो मैंने ना उसमें क्या किया, थोड़ी सी शिमला मिर्च कट करके उसे अच्छे से उसमें मिक्स कर लिया। और उसके बाद मैंने इस पर स्प्रेड कर दिया है, फिर प्याज, टमाटो, आपको जो भी वेजिटेबल्स इसमें ऐड करनी है वो आप ऐड कर लिए। और मैं ये वेजिटेबल्स ऐड करने के बाद इसमें फिर से ऊपर से केचप लगाती हूँ, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और ये बन गया है और मैं इसे पैक करती हूँ अपने लंच के लिए। बाय।